सुबह बीपी बढ़ा था, डेपिनार चालू करवाई थी इसकी, है ना। स्टेक्टॉमी हुआ है इसका कल, ठीक है ना। और अभी बीपी है इसका 150/90। और अब देख लीजिए एक बार इसको। ईटाजोला दी थी, इनको बोला था ईटाजोला के लिए दी। ईटाजोला नहीं, इसमें डली हुई है नहीं इसमें। ठीक है, एक ईटाजोला का बोला था दी नहीं, किसको दी थी? टैबलेट ईटाजोला 05 ml। कैसे हो माता जी, ठीक हो? दर्द बाउल साउंड है, चेक एकदम खोल दिया उसने। ऐसा बता दिया है। हाँ। एक मिनट में 3 बाउल साउंड इज नॉर्मल। ये सोगन भाई बस एनटीजी पे चल रहा, उधर ही आ जाओ ना। कैसे हो सुमन भाई आप, ठीक है? दर्द आपका कम है, बताओ जरा। एक में मोड़ कर दिया था, बाउल साउंड आ गए। मोबाइल साउंड के बाद ही तो ओपन किया है। बीपी कितना चल रहा है इनका? 150/90, इसका 140/90। एंटीजन 0.6, बीपी कितना है? 140/90, 90 ठीक है। डेपिन भी लिखिए। डेपिन भी है, अगर लगता है तो इंक्रीज 1.2 एंटीजी, ठीक है? हाँ, उधर अपन टेपर कर रहे हैं उसको, ठीक है? टेपर करते बड़े हो हैं। जाओगे।